हेलो माय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं चिल्ली चिकन, जिसके लिए मैंने पहले से ही चिकन को ऑयल में आराम से इसे फ्राई कर लिया था। इसे थोड़ा सीजनिंग कर लिए है मैंने हल्दी और हल्की सी नमक डालकर। अब इसे हम कोट करेंगे। इसके लिए मैंने एक बर्तन ले लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ चिकन और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ये हमारा राइस फ्लोर, चावल का आटा, और ये है मेरे पास मैदा। इन दोनों को अच्छे से डालकर इस पे कोट करेंगे। और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ ऑनियन और गार्लिक पेस्ट, इसमें हल्की सी अदरक भी है और कुछ मसाला, जिसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। याद रखिए थोड़ा चिकन में भी है, फिर हम इसके थोड़ा सा बाद में भी डालेंगे, इसे स्वाद के अनुसार डालेंगे। और हल्दी, धनिया पाउडर और टेस्ट के अनुसार चिल्ली। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने चिकन को कर दिया है, आराम से कोट कर दिया है। अब मैं इसे आधे घंटे तक इसे मैरिनेशन के लिए रख दूंगी। आधा घंटा हो चुका है। अब मैं इसे स्लो फ्राई करूंगी, क्योंकि मैंने पहले से ही डीप फ्राई कर लिया था इसे धीमी आंच पर। अब मैं इसे स्लो फ्राई करूंगी, इसे अच्छे से पकाऊंगी। मैंने इसे पलट दिया है, एक तरफ से फ्राई हो चुकी थी तो मैंने इसे पलट दिया है। देखिए हमारा फ्राई हो चुका है। अब मैं इसे निकाल लूँगी। अब मैं उसी ऑयल में डालूँगी ये और प्याज टमाटर। मैंने उसी ऑयल में प्याज और लहसुन और अदरक की पेस्ट डालकर मैं फ्राई कर रही हूँ। अब इसमें हम डालेंगे कुछ सूखा हुआ मसाला पाउडर। इसमें हम डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। ये याद रखें कि हमने पहले भी नमक डाला है। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी आधा टेबल स्पून। इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर आधा स्पून, और चिल्ली आप अपने टेस्ट के अनुसार डालें, आप जितना तीखा खाती हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा प्याज जो है अच्छे से पक चुकी है। अब मैं इसमें डालूंगी एक मीडियम साइज का टमाटर का पेस्ट। इसे भी मैं 5 मिनट अच्छे से इसे फ्राई करूंगी। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च, थोड़ी देर से इसमें पकड़ी देंगे हम। अब इसमें हम डालें 1 स्पून टमाटो सॉस और चिल्ली सॉस। आप इसे अपने टेस्ट के अनुसार घटा बढ़ा भी सकती हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम इसे में चिकन डालकर अच्छे से इसे मसाले के साथ 5-10 मिनट भून लेंगे। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस अनुसार से आप पानी डाल लें और उससे ग्रेवी तैयार करें। तो तैयार है हमारा चिल्ली चिकन। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ढेर सारा कमेंट्स करें। थैंक यू।